दोस्तों, आज मुन्ना का अचानक बहुत पेट दर्द करने लगता है और वह स्कूल में ही पॉटी भाई कर देता वीडियो है, को जिससे एंड पूरा तक जरूर बेंच गंदा देखें। हो वीडियो जाता अच्छा है, लगे जिसे तो देखकर प्लीज लाइक क्लास के कमेंट सभी बच्चे सब्सक्राइब जोर जरूर जोर से करें। हंसने लगते हैं। उनका मजाक उड़ाना देखकर मुन्ना को बहुत शर्म आती है और वह रोने लगता है। आंसुओं से भरी आंखों के साथ मुन्ना स्कूल से भागता है और जाकर एक कमरे में बैठकर खूब रोता है। तभी उसे एक आइडिया आता है। वह अपनी पॉकेट से एक रुमाल निकालता है और उस पर जोर से छींक देता है। फिर रुमाल को लेकर वह दौड़ते हुए उन बच्चों के पास पहुंचता है जो उस पर हंस रहे थे। जैसे ही बच्चे रुमाल देखते हैं वे चौंक जाते हैं। मुन्ना बिना समय गवाए उन पर रुमाल फेंक देता है। आगे का नजारा देखने से पहले अगर आप भी माता लक्ष्मी की पूजा करते हैं तो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें। मुन्ना का रुमाल फेंकना देखकर दोनों बच्चे डर कर भागने लगते हैं। यह देखकर मुन्ना हंस हंस कर लौटपोट हो जाता है।